अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय व्लॉग। तो आज 2-3 दिन के बाद ये पहली गाड़ी आ गई है। ये दुबई की गाड़ी है। इसके ऊपर सब जो न लोहे का सामान लोड है, जनरेटर वगैरह। ये सीधा भी दुबई को जा रहा है। इसका टायर हो गया पंचर। अभी इसके टायर को पंचर लगाएंगे। अभी शाम के 8 बजे का टाइम है माशाल्लाह। ये हमारे कफील का बेटा। जी जेब ठीक कर रहे हैं, देखो ना। अभी सही है। हाँ। अभी लगा रहे हैं खान भाई इसके नीचे जैक। अभी तो सही उठा रहा है यार। हाँ, अभी तो सही उठा रहा है। सही है ना, कैसे मशीन? शीशा करेंगे उस्ताद जी? सॉरी, ये तो खान साहब है। मजा कर रहे हैं, मजा कर रहे हैं। मजा ले रहे हैं। मिल गया। बात ये है ना, तेज गाज से निकालना पड़ेगा नहीं। बात ये है ना भाई कि इधर कुछ भी नहीं है। बस ये खुद जो है ना, जो घर भेज रहे हैं, जो काम वो काज एक मिनट, वो शुरू है। अल्लाह करीम यार, दूर देखा जाएगा यार। ये मड़ा दिन ये लगा हुआ था इसके अंदर। ये चेक करें।
ये बस इसने लगा लिया ना, फिर हवा लगाता फिर मैं देता हूँ। लाली, अरे मैं ज़्यादा लोगों को जो है ना इनकी वजह से नाराज़ किए गाड़ी वाला, कोई बात नहीं यार बड़ा भाई। और इनके लिए मैंने ये नहीं देखा है कि ये धूप है, गर्मी है, सर्दी है, लेकिन मैंने टायर खोल और टायर लगाओ, ये करो वो वही ना करो। यार, बाकी अल्लाह अल्लाह करीम यार। दोस्तों ये वाली गाड़ी है, इसका जो अंदर वाला टायर था ना वो पंचर था, तो अभी खान भाई ने पंचर लगा दिया, अभी हवा लगा रहा है। बहुत ज़्यादा मिट्टी हो गया। और ये फिर से जो है ना, ये देखें मिट्टी ऊपर आसमान की तरफ, बहुत ही ज़्यादा रेत चल रही है इस टाइम। ये देखें, ये चेक करें, आसमान के ऊपर पूरा रेत है इस टाइम।